Assembly for Sylvie shoe rack. ये कॉर्नर गार्ड है, ये प्रोडक्ट का पार्ट नहीं है। ये प्रोडक्ट के सारे पार्ट्स हैं। पार्ट नंबर 4, इस पर हम ये वाले लेग्स लगाएंगे। इस पार्ट पे जो टक दिए गए हैं उससे हम लेग्स के होल्स को मैच करा के लगाएंगे। SDB 7 ये वाले स्क्रू से हम लेग्स को फिक्स करेंगे। पार्ट नंबर 1 और 2, इसमें हम D840 डावल्स लगाएंगे। पार्ट नंबर 5 जो 2 पीसेस हैं उन्हें हम पार्ट नंबर 1 में फिक्स करेंगे। पार्ट नंबर 2 पार्ट नंबर 5 में फिक्स करेंगे। अब हम पार्ट नंबर 4 में डावल लगाएंगे। पहले जो पार्ट हमने रेडी किया था, अब हम उसे पार्ट नंबर 4 में फिक्स करेंगे। SDB 5 स्क्रू, ये स्क्रू अब हम पार्ट नंबर 4 के नीचे वाले होल्स में लगाएंगे। पार्ट नंबर 3, ये पुश टू ओपन है। इसके लिए टक दिए गए हैं। इन टक से हम पुश टू ओपन के होल्स को मैच कराएंगे। SPB 1 इस स्क्रू से इसको फिक्स करेंगे। पीछे वाले जो होल्स हैं वो एक्स्ट्रा हैं, हम स्क्रू आगे वाले होल्स में फिक्स करेंगे। MFB 34 मिनीफिक्स बोल्ट, ये जो होल्स हैं ये मिनीफिक्स बोल्ट के लिए हैं और ये वाले जो होल्स हैं वो डोर पिन के लिए हैं। MFB 34 मिनीफिक्स बोल्ट पार्ट नंबर 3 में हम 4 मिनीफिक्स बोल्ट फिक्स करेंगे। अब हम इसमें 4 डावल्स फिक्स करेंगे। अब हम इसको पार्ट नंबर 1 और 2 से ज्वाइन करेंगे। एज बेंडिंग वाला जो साइड है वो फ्रंट में आएगा और विदाउट एज बेंडिंग वाला जो साइड है वो बैक साइड में रहेगा। MFH 12 मिनीफिक्स हाउसिंग, इसको हम पार्ट नंबर 1 और 2 के इन होल्स में फिक्स करेंगे। एरो वाला जो मार्क है इसको हम ऊपर की तरफ रख के लगाएंगे। और स्क्रू ड्राइवर से इसको हम प्लस की डायरेक्शन में घुमाएंगे। पार्ट नंबर 6 बैक प्लाई, इसमें नेल्स के लिए दोनों साइड मार्किंग्स दी गई हैं। NL1 नेल्स, ये बैक प्लाई के लिए नेल्स दिए गए हैं।
जो मार्किंग्स दिए गए थे उन पे अब हम नेल्स लगाएंगे। पार्ट नंबर 7 और 8 ये डोर्स हैं। ये पुश टू ओपन प्लेट है। डोर्स में ये टक दिए गए हैं। पुश टू ओपन के होल्स को हम इन टक से मैच करा के लगाएंगे। SPS 1 स्क्रू, इन स्क्रू से हम पुश टू ओपन प्लेट फिक्स करेंगे। SP1 स्प्रिंग पिन, डोर्स के दोनों साइड में ये जो होल्स दिए गए हैं इस पे हम स्प्रिंग पिन फिक्स करेंगे। इसको इस तरह से पुश करके हम होल्स में फिक्स करेंगे। ये डोर्स इस तरह से पुश करके ओपन किए जाते हैं। पार्ट नंबर 9 ये बैक प्लाई की पट्टी है। ये डबल साइडेड टेप है। इस पेपर को पकड़ के हम इसको रिमूव करेंगे और इस तरह से चिपका लेंगे। और ये शू रैक तैयार।